हाँ भाई। ये दीवार पर देखो, हाथ पैर सिर भेलक स्टेचू देखना है। कालों के काल महाकाल काल भैरव। उज्जैन में बड़ा भाई, भेड़ाघाट में छोटा भाई, और 450 फुट नदी में गहराई। उज्जैन वाला ड्रिंक लेता, ये लेता नारियल, बाकी पीते दोनों भाई। फिर बोलते जिसका बड़ा भाई हो शराबी और छोटा पिए तो क्या है खराबी। क्या है, कुछ लोगों का तो पीना ही जीना होता है। दिन भर करते काम, शाम को लेते 750 ग्राम, इसके बाद आराम। और जिस दिन हो गई 1000 ग्राम तो बीवी का भी सोना हराम। चलने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। महाराज जी का भी लाइव चल रहा है, हमारा भी चलने दीजिए।